हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने चैनल कमल इन्फोटेक पे। जैसे कि अभी आपने वीडियो देखी है लॉन्ग वीव की, जब मैं लैपटॉप अपना ऑन कर रहा हूं तो उससे ही आपको जजमेंट होगी कि आज की वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है। जी हाँ, मैंने जब आज अपना लैपटॉप ऑन किया तो उसने ये लॉन्ग वीव देनी शुरू कर दी। तब तक दे रहा था जब तक कि मेरा यूज़र लॉगिन सामने नहीं आ जाता। तो आज हम इसी प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या कारण हो सकते हैं और इसके क्या सोल्यूशन हो सकते हैं। तो पहले इसके कारण जानते हैं। पहला कारण इसका हो सकता है कि आपके लैपटॉप की बैटरी में कोई दिक्कत हो सकती है, ठीक है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि आपके जो लैपटॉप का कीबोर्ड है उसकी कोई की जो शॉर्ट हो रही होगी, ठीक है। दूसरा कारण ये हो सकता है। और तीसरा पॉसिबल कारण हो सकता है कि आपके जो लैपटॉप का रैम स्लॉट है उस पर रैम आपकी प्रॉपरली नहीं इंसर्ट हुई, नहीं लगी हुई, ठीक है। उसका ये कारण भी हो सकता है जो आपका लैपटॉप वीव कर रहा है। मींस ये तीनों प्रॉब्लम हार्डवेयर लेवल पे हो सकती हैं, ठीक है। तो इसके पॉसिबल सोल्यूशन के बारे में हम आगे जानेंगे। तो पहला हम इसका सोल्यूशन यही जानेंगे, अपना जो लैपटॉप की बैटरी है उसे असेंबल और डिसेंबल करके देखेंगे। अगर ये काम वर्क नहीं किया तो दूसरा सोल्यूशन हम यूज़ करेंगे कि अपने की लैपटॉप की जो कीबोर्ड है उसको रिमूव करके देखेंगे, दोबारा लगा कर देखेंगे कि ये सोल्यूशन उस पर वर्क कर रहा है। अगर ये सोल्यूशन भी वर्क ना करा तो हम तीसरा सोल्यूशन देखेंगे, अपनी जो लैपटॉप की रैम है उसको डिसेंबल करके दोबारा से असेंबल करके लगा के देखेंगे। तो ये पॉसिबल रीज़न हो सकते हैं लैपटॉप पे। तो अगर आपको ये पीसी पे दिक्कत आ रही है तो उसके सोल्यूशन भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप सेम तरीके से ही अपनी सिस्टम को खोलकर अपने जो रैम स्लॉट है उसकी रैम निकाल कर दोबारा से लगाएं। हो सके तो आप अपने हार्ड डिस्क की जो डाटा केबल है उसे भी निकाल के और पावर केबल को भी निकाल के दोबारा से लगा कर देख लें। तो अपने मदरबोर्ड की पावर को भी निकाल कर दोबारा लगा कर देख सकते हैं, ठीक है। ये पॉसिबल 3 रीज़न जो मैंने आपको बताए हैं ये आप डेस्कटॉप पीसी पे भी अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरे को लैपटॉप में प्रॉब्लम आ रही है तो मैंने आपको ये सोल्यूशन लैपटॉप पे देने वाला हूँ। तो अब आगे बढ़ाने से पहले वीडियो को आपको बोलूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लें, ताकि जो भी मेरी नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए, सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। क्योंकि मैं आपके लिए पॉसिबल सोल्यूशन प्रॉब्लम्स के लेकर आता रहूँगा। तो स्टे कनेक्टेड। अब चलते हैं अपनी प्रॉब्लम के सोल्यूशन की ओर और देखते हैं कैसे इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन करना है। आइए चलते हैं। तो यहाँ पर हम आ गए हैं अपने लैपटॉप की तरफ। हमने फेस की थी प्रॉब्लम जब हम अपना सिस्टम स्टार्ट करते थे, लैपटॉप को स्टार्ट करते तो लॉन्ग वीव देने के बाद, एक लंबी आवाज़ देने के बाद ही मेरी विंडोज़ जो है लोड होती थी। तो अभी जो 3 सोल्यूशन है इसके, मैं पहला सोल्यूशन करूँगा। तो जैसे कि आपको बताया कि ये हार्डवेयर लेवल की प्रॉब्लम हो सकती है। तो पहली मैं जो यहाँ पर सोल्यूशन आपको दिखाऊंगा, मेरे पास डेल का लैपटॉप है। तो इसकी मैं सबसे पहले बैटरी को डिसेंबल करके असेंबल करूँगा। सबसे पहला सोल्यूशन है वो करके देखेंगे। तो मैंने इसकी बैटरी को निकाला है। बैटरी को निकालने के बाद थोड़ी सी इसे सफाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसको असेंबल कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये मेरी बैटरी असेंबल हो चुकी है। इसको खोलने के लिए यहाँ पर आपके पास स्लाइडर है। आपके पास जो भी लैपटॉप हो उस हिसाब से आप अपनी बैटरी की कैसे निकालना है उसे देख सकते हो। मेरे पास डेल का है, आपके पास HP या जो भी कोई तोशिबा जो भी आपके पास लैपटॉप हो उसकी बैटरी को अपने हिसाब से उसे डिसेंबल करें। तो यहाँ पर मैंने इसको
डिसेंबल करके दोबारा से असेंबल कर लिया। अब मैं इसको पावर दूंगा। यहाँ पर मैंने इसे पावर लगा के अभी स्टार्ट करके देखना है। यहाँ पर पावर स्टार्ट करके मैं इसे ऑन कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि स्टार्टिंग हो रही है विंडो की, तो मुझे कोई भी आवाज़ का इशू नहीं आ रहा जो पहले मैंने फेस किया था विंडो को स्टार्ट करते वक्त। मैं इस पर अपना कीबोर्ड और माउस भी लगा लेता हूँ। तो ये देखिए मेरा ये इशू सॉल्व हो चुका है। जो लॉन्ग बीप कर रहा था स्टार्टिंग के टाइम, स्टार्ट करते हुए होते हुए इस पर लॉन्ग बीप आ रही। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि मेरे सिस्टम में ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो चुकी है, सॉल्व हो चुकी है। तो मैंने आपको 3 स्टेप के बारे में बताया है कि ये अगर आपके लैपटॉप या आपके सिस्टम पे ये प्रॉब्लम आती है तो हार्डवेयर लेवल की प्रॉब्लम हो सकती है। तो मेरा जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन था वो पहले ही स्टेप पे, जो मैंने पहला स्टेप इस्तेमाल किया है उसी पे ही ये सॉर्ट आउट हो गया है। तो दूसरे 2 स्टेप हैं जो, जैसे कि अगर इससे भी बात ना बने बैटरी को डिसेंबल असेंबल करके, तो आप फिर इसकी जो लैपटॉप का कीबोर्ड है, ठीक है, इसकी कोई की वगैरह शॉर्ट हो सकती है जो कि ये प्रॉब्लम दे रही हो। तो उसी के साथ आप जब की इसको करते हो तो अपनी तीसरा जो स्टेप है, अपनी रैम जो लगा रखी है लैपटॉप या अपने पीसी में, तो आप उसे रैम को भी आप निकाल के दोबारा उस स्लॉट में लगा सकते हो। सकता है ये रैम के कारण भी आपका ये जो सिस्टम है बीप की साउंड दे रहा हो। तो जो डेस्कटॉप सिस्टम होते हैं मोस्टली वो अगर बीप की आवाज़ देते हैं तो उसमें हम जब रैम को निकाल कर दोबारा लगाते हैं तो मोस्टली ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो ये जो मैंने आपको स्टेप बताए हैं तो आप अपने लैपटॉप पे ये अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास पीसी है तो उसमें आप उस केस में आप अपनी रैम को, सिस्टम की रैम को निकाल के लगा के देख सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको सोल्यूशन मिल गया होगा। अगर ये पहला स्टेप काम नहीं करता बैटरी को डिसेंबल करके असेंबल करने पे, मेरे को यहाँ पर काम कर गया है तो मैं दूसरे स्टेप की ओर नहीं जा रहा। अगर आपके लिए पहला स्टेप काम नहीं कर रहा तो आप दूसरा स्टेप लें। अपनी कीबोर्ड को एक बार यहाँ से खोल के दोबारा से उसके लगा कर देख लें, ठीक है। तो इसी के साथ में दूसरा स्टेप, अगर आपके कीबोर्ड के नीचे ही रैम है तो उसे रैम को भी डिसेंबल करके आप दोबारा से लगा लें। तो होप ये मेरे लिए तो वर्क कर गया है, आपके लिए भी नेक्स्ट टाइम वर्क करेगा अगर आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर लें ताकि जो भी मेरी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ, क्योंकि मैं प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपके लिए लेके आता हूँ और एजुकेशनल वीडियोज़ भी लेके आता हूँ। तो स्टे कनेक्टेड विद माई वीडियोज़ एंड चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।